हेलो गाइस। तो इस टाइम हम यहाँ प्रैक्टिकल क्लास में हुए। हमारे साथ डॉक्टर अवेश था और हमारी मैम। हम कार्डियक साउंड को चेक कर रहे थे। तो हमारे साथ पूरा टीम यहाँ पे हमारे पूरी क्लास के मेंबर थे। और जासू फैमिली यहाँ पे सारे अवेलेबल थे और हमें मैम ने सब कुछ बताया कि किस तरह चेक करना है, वहाँ स्टेप बाय स्टेप। तो अभी हमारा क्लास एंड हो गया। नेक्स्ट मोमेंट में मिलेंगे, तब तक दीजिए हमें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।